एक छोटी सी बिल्ली थी जो हमेशा गली के कोने में खेलती रहती। उसका रंग सफेद था और आंखें बिल्कुल नीली, जैसे आसमान का टुकड़ा। लेकिन उसकी एक आदत अजीब थी। वो हमेशा चिड़ियाओं को देखती रहती, लेकिन कभी उनका शिकार नहीं करती। एक दिन एक चिड़िया जख्मी होकर जमीन पर गिर गई। बिल्ली के पास मौका था कि वो उसे पकड़ ले, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। उसने अपने छोटे पंजे से चिड़िया को धक्का दिया और धीरे धीरे उसे छुपाने वाली जगह तक ले गई। थोड़ी देर बाद चिड़िया ने फिर से उड़ना सीख लिया। उस दिन गली के सब बच्चे समझ गए कि छोटी सी बिल्ली का दिल भी बहुत बड़ा है।